सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और इस मौसम में बहुत लोगों को कोल्ड कफ की प्रॉब्लम रहती है, छींकें आती रहती है, नाक बहती रहती है। तो उसके लिए एक नुस्खा बता रहा हूँ। इसमें आपको लेना है सौंठ, मुलेठी, काली मिर्च और हल्दी पाउडर। इन चारों चीज़ों की इक्वल क्वांटिटी मिक्स करके रख लीजिए और आधा आधा चम्मच सुबह शाम पानी में उबालिए और उसे छानकर पी लीजिए। आप देखेंगे पूरी सर्दियों में आपको एक बार भी जुकाम नहीं होगा, ना आपको खांसी होगी, आपकी चेस्ट भी एकदम खुल जाएगी और आपको बलगम भी अगर आपके बन रहा होगा तो वो भी डिजोल्व होके, वो भी पतला होके पूरा निकल जाएगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कीजिए।